अरे भैया, बारिश छमाछम हो रही थी और बीच मैदान में लड़कियां करने लगी भरतनाट्यम, वो भी हनुमान चालीसा पर। सुन के ही सिहरन हो रही है ना। मामला कर्नाटक के एक इंजीनियरिंग कॉलेज का है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल है जहां छात्र मूसलाधार बारिश में भीगते भीगते हनुमान चालीसा का भरतनाट्यम कर रही है। ताल, भाव और भक्ति सब कुछ ऐसा कि देखने वालों के रोंगटे खड़े हो जाए। लोग कह रहे हैं आज के जमाने में ऐसा दृश्य कम ही देखने को मिलता है। अब सवाल आपसे है, क्या यह सिर्फ एक डांस परफॉर्म है या फिर आस्था और संस्कृति की ताकत का जिंदा सबूत? अपनी राय जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में।